हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि हिटाची के एसी के ब्लोअर का साउंड कैसा आता है। और ये मेरे एक बड़े भाई हैं जिन्होंने कमेंट किया था, हिटाची की एक मैंने वीडियो अपलोड किया था, उस पर कहा था उन्होंने कि हिटाची के ब्लोअर के साउंड के ऊपर एक वीडियो बनाई है। तो मैंने आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसा साउंड आता है उसके ब्लोअर में से। तो चलिए चलते हैं, अब आपको दिखाते हैं कि कैसा साउंड आता है हिटाची स्प्लिट एसी के ब्लोअर में। तो गाइज, ये रही मेरी एसी और अब हम इसे करते हैं चालू और देखते हैं क्या साउंड आता है इसमें। तो अब हम इसे चालू करते हैं। ये रहा, हमने कर दिया इसे चालू और ये रहा इसका रिमोट। ये रहा इसका रिमोट, ये चालू हो गया है। और इसकी फैन स्पीड कर देते हैं हाई और इसे कर देते हैं हम कम पे करते हैं। ये देखिए, ये हमने चालू कर दिया है 20 पे और ये हमारा एसी देखिए चालू हो गया है। और अब इसकी ब्लोअर की साउंड को दिखाऊंगा कि कैसा साउंड ये करता है। तो एसी चालू हो गया है। अभी ये मेरा न्यू एसी है, अभी इसे लगे हुए ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, 7 से 8 दिन हुए हैं लगे हुए। तो अभी ये न्यू है, तो न्यू में इसका साउंड कैसा है ब्लोअर का आपको दिखाऊंगा। तो देखिए, कुछ ऐसा इसका साउंड आता है ब्लोअर से। देखिए, मैं लाइट चालू करके दिखा देता हूँ। इसके अंदर ब्लोअर होता है, ये देखिए ब्लोअर घूम रहा है अंदर। और ये नॉर्मल, अभी तो नॉर्मल ही साउंड है, कोई ज़्यादा साउंड नहीं आ रहा क्योंकि मेरा न्यू एसी है तो साउंड इतना ज़्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत साउंड है। और ये देखिए ब्लोअर इसका घूम रहा है अंदर, आपको दिख रहा होगा, ये देखिए। तो अभी इसके अंदर ज़्यादा साउंड नहीं है और थोड़ा बहुत साउंड है बस। अब ये एसी चलते हुए 5 मिनट हो गया है और 5 मिनट में ये देखिए इसका फैन स्पीड फास्ट है और इसके ब्लोअर में से देखिए कैसा आवाज़ निकल रहा है। तो अभी इसकी बात करें तो ये हिटाची के एसी में, मतलब न्यू एसी है और न्यू एसी में ऐसे ही नॉर्मली अभी तो ऐसा आवाज़ निकल रहा है, कोई ज़्यादा तेज़ नहीं है। तो गाइज, मैंने इस वीडियो में आपको अपना हिटाची एसी के ब्लोअर का साउंड सुनाया। और अब हम बात करते हैं कि किसी किसी एसी में, एसी के ब्लोअर में अलग तरीके का साउंड आने लग जाता है और उसके अंदर मतलब एयर फंसने लग जाता है, तो वो साउंड बहुत ज़्यादा आता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये साउंड किस कारण आता है। और मैंने जो आपको ये एसी जो चल रहा है, इसके अंदर मैंने आपको ब्लोअर जो दिखाया, ब्लोअर गोल गोल तरीके का जो होता है, वे गोल गोल तरीके का होता है, उसके अंदर ऐसे ऐसे तार से लगे रहते हैं। उसका काम ये होता है, वे बाहर की हवा को खींचता है और अंदर मतलब भेजता है ठंडा करके। तो अगर वो प्रॉपर वर्क नहीं करता, किसी कारण जाम हो जाता है, तो उसके अंदर से अलग तरीके का आवाज़ आने लग जाता है और वो साउंड बहुत तेज़ होता है। और उससे क्या होता है कि हमें नींद आने में, सोने में भी परेशानी होती है और एसी भी उससे हमारा ख़राब हो सकता है। और कभी कभी उसके अंदर मतलब किड़किड़ की आवाज़ आती है। वे किस कारण आती है वे भी मैं आपको बता देता हूँ। आपके ब्लोअर के अंदर पत्ती लगी होती हैं, उसमें आपको जो दिखाया वो ब्लोअर घूम रहा था, मतलब एसी मेरा ऑन था इसलिए वो ब्लोअर मूवमेंट में था, घूम रहा था। अगर नॉर्मली ब्लोअर को आप देखोगे तो उसके अंदर पत्ती लगी होती है, वो पत्ती कई पार्ट में होती है। तो उसके अंदर अगर किसी भी पार्ट में का पत्ती टूट जाती है और वो घूमता है, ब्लोअर चलता है, तो वो घिसता है तो उसका आवाज़ करता है। तो वही साउंड होता है जो ब्लोअर में से आता है और बहुत ज़्यादा साउंड आता है
उसके कारण, टूटने के कारण। तो कभी भी आपके ब्लोअर में से आवाज़ आता है तो आप उसकी सर्विस करवा लीजिए, जिससे कि आपके ब्लोअर के अंदर जो भी कमियां हैं वे ठीक हो सके। और ये वीडियो मैंने अपने बड़े भाई जो हैं, जिन्होंने कमेंट किया था, उनके कहने पे बनाई है। अगर इस वीडियो से आपको ये वीडियो थोड़ी सी पसंद आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।